हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं डिजी भारत। मैं हूं सोनू कुमार। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं एक अनबॉक्सिंग या रिव्यू वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको लैब केयर के एक रैम का अनबॉक्सिंग करने वाला हूं जो कि 4 GB का है, जो कि DDR3 रैम है। मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास कोई पुराना लैपटॉप है, आप चाहते हैं कि उसको अपग्रेड करके हम थोड़ा सा काम उससे भी चला सके, अगर आपके पास अभी कोई नया सेटअप बिल्ड करने का पैसा नहीं है या पैसा कम है, तो आप पुराने लैपटॉप को भी अपडेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि हमने एक रैम परचेज किया है जो DDR3 रैम है। आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो लैपटॉप है उसमें कौन सा रैम सपोर्ट करता है। जो भी रैम आपके लैपटॉप में सपोर्ट करता है उसको आप एक्सटर्नल परचेज करके या फिर से उसको आप लगा सकते हैं, उसको आप एक्सटेंड कर सकते हैं अगर आपके लैपटॉप में डुअल स्लॉट रैम के लिए दिया गया है तो मेरे लैपटॉप में डुअल स्लॉट दिया गया है। मेरा मॉडल नंबर है Lenovo G560। मैं उसी में आपको एक अपडेट करने वाला हूं अपने रैम का, जो कि 4 GB का रैम है जो मैंने परचेज किया है। तो इस वीडियो में मैं उसी रैम के बारे में आपको कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूं और मैं आपको इंस्टॉल करके भी दिखाऊंगा लैपटॉप में कि हम किस तरह से इसको इंस्टॉल करते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि इसी तरह के वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लेकर आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज हमारे पास है लैब केयर का DDR3 रैम। जैसा कि आप देख रहे होंगे, इसकी जो ऊपर की कवर है वो भी काफ़ी अच्छी दी गई है। इसमें आपको सारा डिटेल इस रैम के बारे में बताया गया है। मैंने यह रैम परचेज किया है अपने लैपटॉप में लगाने के लिए, जो कि हमारा जो लैपटॉप है वो DDR3 रैम ही सपोर्ट करता है। काफ़ी पुराना लैपटॉप है, Lenovo का G560 मॉडल है, तो उसमें आप DDR3 ही रैम लगा सकते हैं। अगर आप भी अपने लैपटॉप में रैम को अपडेट करना चाहते हैं तो आप इजीली कर सकते हैं। आप अपने कॉन्फ़िगरेशन में जाके चेक कर सकते हैं कि जो आपका रैम है वो कौन है, DDR3 है या DDR4 है। अगर DDR4 होगा तो आपको DDR4 लगाना होगा, अगर DDR3 होगा तो आप DDR3 ही परचेज कर सकते हैं। तो जो पुराने लैपटॉप में आते थे वो DDR3 ही आते थे, तो DDR3 हमारे पास आज अवेलेबल है। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर आप रैम को अपडेट करना चाहते हैं अपने लैपटॉप में, तो ये चीज़ की आप ध्यान रखें कि आपके लैपटॉप में रैम के लिए डुअल स्लॉट होना चाहिए। अगर 2 स्लॉट होगा तभी आप उसमें 2 रैम लगा सकते हैं। जो एक पहले से आया हुआ है कंपनी की तरफ से वो तो रहेगा ही, और साथ में आप एक और एक्स्ट्रा भी लगा सकते हैं। और नहीं, अगर आपको लैपटॉप में अगर एक ही स्लॉट है तो आपको उसी में पहले वाले को निकाल के और दूसरे वाले लगाना पड़ेगा। तो रैम अपडेट करने से पहले आप सबसे पहले अपने लैपटॉप का रैम स्लॉट देख लें कि उसमें कितने स्लॉट दिए गए हैं। बॉक्स के सबसे ऊपर आप देख रहे होंगे यहाँ पे लैब केयर की आपको ब्रांडिंग लोगो भी देखने को मिल जाती है, और साइड में यहाँ पे लैब केयर का वेबसाइट आपको देखने को मिल रहा होगा। सेंटर में देख रहे होंगे हमारा रैम दिख रहा होगा जो कि 4 GB का है, और साइड में लिखा हुआ है हाई परफॉर्मेंस रैम, जो कि इसका अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो ये 1600 मेगाहर्ट्ज पे काम करता है। नीचे की तरफ आप देख रहे होंगे यहाँ पे 3 साल की वारंटी इस रैम के साथ आपको मिल जाती है, और अगर आप एक्सटेंड करा सकते हैं 1 महीने के लिए, और भी आप एक्सटेंड कराना चाहते हैं तो करा सकते हैं। यहाँ पे देख रहे होंगे यहाँ पे आपको लैब केयर का होलोग्राम देखने को मिल जाता है, जिससे कि पता चलेगा कि आपका जो रैम है वो पूरी तरह से ओरिजिनल है। यहाँ पे कुछ बारकोड्स है, और यहाँ पे आप देख रहे होंगे 4 GB यहाँ पे लिखा हुआ है जैसा कि मैंने आपको बताया, और DDR3 रैम है जैसा कि आप यहाँ पे लिखा हुआ भी देख रहे होंगे। नीचे की तरफ आप देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ है LTPC3 1600 मेगाहर्ट्ज। ये जो रैम है वो 1600 मेगाहर्ट्ज पे काम करता है। अब चलिए मैं बॉक्स के बैक साइड आपको दिखा देता हूँ कि वहाँ पे क्या क्या चीज़ दिया गया है। तो देख रहे होंगे वही सेम आपको लैब केयर का ब्रांडिंग लोगो देखने को मिल जाता है। हाई परफॉर्मेंस रैम दिया गया है जैसा कि आप देख रहे होंगे। कुछ डिटेल यहाँ पे दिए गए हैं लैब केयर के बारे में, जो कि आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। और 3 साल की वारंटी जैसा कि आप देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ भी है, और रैम का एक इमेज भी आपको देखने को मिल जाता है। अगर मैं इसकी प्राइस की बात करूँ तो प्राइस आप नीचे में देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ 3049 रुपया, पर आप इसको ऑनलाइन मार्केट में या ऑफलाइन मार्केट में सिर्फ 1100 से 1200 रुपये तक आप इसको परचेज कर सकते हैं। अगर आपके पास बजट है 1100-1200 रुपया तक ही, तो आप इसको ईजिली परचेज कर सकते हैं। 4 GB का रैम है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए मैं अब बॉक्स के पिछले साइड से इसको ओपन करता हूं और रैम को बाहर निकाल के आपको दिखाता हूं कि जो हमारा रैम है उसकी जो बनावट है वो किस तरह से दिया गया है, उसमें और क्या क्या फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। तो देख रहे होंगे जो हमारा रैम है वो कुछ इस साइज में आपको दिख जाता है, जो कि काफ़ी कंफर्टेबल साइज है। आप इसको लैपटॉप में इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं जैसा कि आप देख रहे होंगे। ये 4 GB का रैम है, मैंने आपको बता दिया, और 1600 मेगाहर्ट्ज इसका ट्रांसफर स्पीड है जैसा कि आप देख रहे होंगे। पीछे की तरफ आप देख रहे होंगे यहाँ पे बीच में एक स्टिकर चिपकाया हुआ है, और इस स्टिकर पे आप देख रहे होंगे लैब केयर का होलोग्राम लोगो देखने को मिल जाता है आपको, और ऊपर में लिखा हुआ है लैब केयर रैम 4 GB का है, DDR3 रैम है, और 1600 मेगाहर्ट्ज आप यहाँ पे भी लिखा हुआ देख पा रहे होंगे। और यहाँ पे कुछ बारकोड्स दिया गया है, और नीचे में आप देख रहे होंगे यहाँ पे आपको एक वार्निंग दिया गया है कि अगर आप इस स्टिकर को फाड़ दीजिएगा या ऊपर से रिमूव कर दीजिएगा तो आपका रैम का जो वारंटी है वो खत्म हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे, इस स्टिकर को रिमूव नहीं करना है, जैसे है वैसे ही रहने देना है।
तो अगर आप भी अपने लैपटॉप को अपग्रेड करना चाहते हैं, उसमें रैम को अपडेट करना चाहते हैं, तो सबसे पहले चेक कर लें कि आपका जो रैम है वो कौन सा है, DDR3 है या DDR4 है। अगर वो DDR3 है या 4 है तो उस तरह से आप नेट पे सर्च करें और उसको आप परचेज कर लें ऑनलाइन मार्केट से या ऑफलाइन मार्केट से, और उसके बाद आप उसको अपने पीसी में ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं। वहाँ पर आपको कोई सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और काफ़ी आसान है। मैं आपको नेक्स्ट आने वाले वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इसको इंस्टॉल करके दिखाने वाला हूँ, और मैं अपने लैपटॉप को किस तरह से अपग्रेड करूँगा सारा चीज़ मैं आपको नेक्स्ट आने वाले वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आप भी DDR3 ही रैम खोज रहे हैं तो आप हमारे दिए गए लिंक से जाके आप डायरेक्ट इसको परचेज कर सकते हैं। मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से जाके इसको डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं। तो कैसा लगा आपको इस लैपकेयर रैम का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो? उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगा होगा। ये 4 GB का रैम है जो कि नॉर्मल आप किसी भी लैपटॉप में इसको यूज कर सकते हैं। आप चेक कर लें कि आपका जो लैपटॉप है वो कितना रैम सपोर्ट करता है, उसमें डुअल चैनल है कि नहीं, और कौन से रैम सपोर्ट करता है, DDR3 या DDR4। तो जो मेरे केस में था वो DDR3 सपोर्ट करता था, और मेरे लैपटॉप में पहले से 2 GB का रैम लगा हुआ है। मैं उसको एक्सटेंड करके 4 GB का और लगा दिया, यानी कि टोटल 6 GB के रैम हमारे लैपटॉप में हो चुके हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि इसी तरह के वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लेकर आता रहता हूं। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।